जब आप अपनी उंगलियों को चटकाते हैं तो उनमें से पॉप जैसी आवाज क्यों आती है? ये आपकी हड्डियों का टूटना नहीं है और न ही हवा के बुलबुले। सच। जब आप अपनी उंगली खींचते या मोड़ते हैं तो जोड़ों के तरल पदार्थ का दबाव अचानक बदल जाता है। इस दबाव में कमी से छोटे छोटे गैस के बुलबुले सिकुड़ जाते हैं और यही सिकुड़न पॉपिंग की आवाज पैदा करती है। तो हर दरार सचमुच आपके जोड़ों के अंदर फूटने वाला एक बुलबुला है। आपके शरीर में छिपे और भी अजीब और गरीब विज्ञान के लिए फॉलो करें।